क्यूब एसीआर एप्लीकेशन से रिलेटेड काफ़ी सारे कमेंट्स मुझे आ रहे हैं, जैसे कि इस एप्लीकेशन में व्हाट्सएप का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है और रिकॉर्डिंग के लिए बार बार एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ता है। और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि रिकॉर्डिंग के बाद दूसरे पर्सन की यहाँ पर आवाज़ नहीं सुनाई देती है। और कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन है कि ये एप्लीकेशन अभी पेड हो गई है, यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लेने के लिए बोल रहा है। तो इन सभी प्रॉब्लम का मैं 100% सोल्यूशन आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप चैनल पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी यहाँ पर होता क्या है कि आप लोग सही से एप्लीकेशन को सेटअप नहीं करते, जिससे आपको इन सारी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ, उन सभी सेटिंग को आपको ध्यान से देखना है और उसी सेटिंग को आपको अपने फ़ोन में भी करना है। तो सबसे पहले जैसे कि यहाँ पर आपको नीचे ग्रांट परमिशन का ऑप्शन मिलता है, तो आपको ग्रांट परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो भी परमिशन ये मांग रहा है उसे यहाँ पर अलाउ कर देना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे इनेबल ऐप कनेक्टर का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप अपने फ़ोन के एक्सेसिबिलिटी के सेटिंग में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहीं पर सबसे ज़्यादा लोग गलतियाँ करते हैं कि वो एक्सेसिबिलिटी की परमिशन इस एप्लीकेशन को देते ही नहीं, जिससे कि एप्लीकेशन सही से वर्क नहीं करती है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नीचे डाउनलोड सर्विस का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको क्यूब एसीआर ऐप कनेक्टर नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी के परमिशन ऑफ है, तो सिंपली आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद यहाँ से आपको जाना है बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे ऐड क्यूब टू ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। जिन लोगों का क्वेश्चन था कि इस एप्लीकेशन को बार बार ओपन करना पड़ता है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यदि आप एक बार ऑटो स्टार्ट की परमिशन इसे दे देते हैं तो बार बार आपको इसे ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको नीचे ऐड क्यूब टू ऑटो स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सामने कई एप्लीकेशन होंगी। अब यहाँ पर आपको क्यूब एसीआर एप्लीकेशन को सेलेक्ट करके आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। देन इसके बाद आपको यहाँ से जाना है बैक। अब यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, इग्नोर और ओके गॉट इट का, तो सिंपली आपको इग्नोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन यहाँ पर जियो टैगिंग का ऑप्शन मिलता है, इसे हम यहाँ पर नो थैंक्स कर देंगे। देन इसके बाद ओके गॉट इट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों का क्वेश्चन था कि एप्लीकेशन अभी पेड हो गई है, इसमें मंथली सब्सक्रिप्शन प्लान लेना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन प्लान लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको लेफ्ट कॉर्नर पे सबसे ऊपर क्रॉस का साइन दिखाई दे रहा है, आपको उस पर सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन प्लान हट जाएगा, आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन प्लान लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर लोगों का क्वेश्चन था कि यहाँ पर व्हाट्सएप का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है, जैसे कि यहाँ पर दे सकते हैं फ़ोन, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के 3 ऑप्शन आ रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को यहाँ पर व्हाट्सएप का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर सिंपल से इसका सोल्यूशन कि आप एप्लीकेशन का क्लियर डाटा एक बार कर दीजिए, देन इसके बाद फिर से आप सेटअप करिए। तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप का ऑप्शन मिल जाएगा। देन इसके बाद व्हाट्सएप को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा, जो भी आपकी कॉल्स रिकॉर्डिंग होगी यहाँ पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग सामने ही दिख जाएंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ और सेटिंग्स को करना है। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट कॉर्नर पे ऊपर 3 लाइनें दिखाई दे रही हैं, आपको उस पर क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पर रिकॉर्डिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आने के बाद सबसे पहला ऑप्शन मिलता है ऑटो स्टार्ट रिकॉर्डिंग का। जिन लोगों को क्वेश्चन था कि बार बार एप्लीकेशन को रिकॉर्डिंग करने के लिए ओपन करना पड़ता है, तो इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद आपको बार बार एप्लीकेशन को ओपन नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आया था कि सामने वाले पर्सन की वॉइस रिकॉर्ड तो होती है लेकिन उसकी आवाज़ हमें नहीं सुनाई देती है, तो यहाँ पर आप नीचे देखिए फ़ोन कॉल्स क्लियरिटी इंप्रूवमेंट नाम से एक ऑप्शन मिलेगा। अब हो सकता है कि ये ऑप्शन यहाँ पर ऑफ में सेलेक्ट हो, जिसकी वजह से आपको दूसरे पर्सन की आवाज़ ना सुनाई दे रही हो। तो सिंपली आपको इस ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ से हटा के या तो मिडिल पे रख देना है या फिर आप इसे मैक्सिमम पे भी रख सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम में यहाँ पर वॉइस के साथ बैकग्राउंड नॉइज़ भी ज़्यादा आएगी, तो आप इसे बीच में ही रहने दीजिए। अब यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको VoIP कॉल्स क्लियरिटी इंप्रूवमेंट नाम से एक ऑप्शन मिल जाएगा। ये ऑप्शन यदि ऑफ है तो इसे भी आपको मिडिल पे रख देना है या फिर मैक्स में रख सकते हैं। आई होप आपको सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा। यदि अभी भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।